अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मोबाइल एक्सेसरीज उनसेट। आज हम ले लाए हैं वायरलेस स्पीकर जिसका मॉडल GTS 2005 है और बेहतरीन किस्म का ये स्पीकर है। 3 इंच का इसमें स्पीकर लगा हुआ है और साथ में आपको एक माइक दिया हुआ है जो कि ब्लूटूथ कनेक्टेड है। पोर्टेबल है, माइक्रोफोन भी है साथ। अब हमको इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं। स्पीकर है और C टाइप केबल है। उसके बाद आपको बेल्ट मिलता है कैरी करने के लिए और इसके बाद ये वाला माइक है जिसे सी टाइप लगती है, चार्जर और बेहतरीन किस्म की वॉइस रिकॉर्डर भी करता है। आला क्वालिटी का ये स्पीकर है। ये आप देख सकते हैं, साथ बेल्ट है। हम आपको इसको फिक्स करके दिखाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने फिक्स कर दिया है। बहुत ही अच्छा लग रहा है, बेहतरीन किस्म का। इसके से साथ मिलती हैं आपको सी टाइप चार्जर लगती है और गाने सुनने के लिए USB पोर्ट्स वगैरह मिलती है और साथ ही ऑन ऑफ वाला बटन और पावर अप और नेक्स्ट प्रीव्यू, पावर डाउन और स्टॉप और मोड वगैरह बटन ये शामिल हैं। बेहतरीन किस्म की क्वालिटी है, आला क्वालिटी। हम आपको इसकी ऑन करके दिखाते हैं और स्पीकर के नीचे ये आपको बेहतरीन किस्म की लाइट लगी नज़र आ जाएगी और आपको मोबाइल के साथ इसे कनेक्ट भी कर सकते हैं ब्लूटूथ। ये देखें, हम कनेक्ट कर दिया है। वो बड़ी आला क्वालिटी की इसकी आवाज़ है, बड़ी बेहतरीन किस्म की साउंड है, आला क्वालिटी का साउंड है और बेहतरीन किस्म की इन्होंने ये निकाले MP3। बहुत ही कमाल बेहतरीन साउंड है और आला क्वालिटी। आप ये बेल्ट देख सकते हैं, आप कहीं भी लेके जा सकते हैं क्या। और ये हम आपको कनेक्ट करके दिखाते हैं ब्लूटूथ माइक। बड़ी बेहतरीन किस्म की वॉइस क्वालिटी है माइक की भी और आला क्वालिटी है इसकी। बेहतरीन किस्म की आवाज़ देता है। इको इसमें मौजूद है, एडवांस इको मौजूद है। बेहतरीन किस्म की क्वालिटी है। ये GTS 2005 है इसका मॉडल। आला क्वालिटी की है, बेहतरीन इन्होंने बनाई शेप। और बैटरी टाइमिंग तो बहुत ही अच्छी, कमाल की बैटरी टाइमिंग है। बड़ी अच्छी टाइमिंग उन्होंने निकाली है। 1800 mAh की बैटरी इसमें इन्होंने डाली है और आला क्वालिटी की वॉइस रिकॉर्डिंग वगैरह आपको अच्छी क्वालिटी में मिलेगी। माइक भी बेहतरीन किस्म की क्वालिटी है इसमें, आला क्वालिटी, बेहतरीन क्वालिटी। आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दें और आगे दोस्तों को शेयर कर दें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।